दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश के पहले शासक कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु दौड़ते हुए घोड़े से गिरने के कारण हुई थी। लेकिन क्या यह सच में संभव है कि एक सेनापति जिसने 11 साल की उम्र में पहली बार घोड़े की सवारी की और अनगिनत लड़ाइयाँ घोड़ों पर सवार होकर लड़ी, वह दौड़ते हुए घोड़े से गिरकर मर सकता है क्या? असली इतिहास बनाम झूठी मनगढ़ंत कहानी। जब कुतुबुद्दीन ऐबक ने राजपुताना को लूटा तो उसने मेवाड़ के राजा को मार डाला और राजकुमार करण सिंह को बंदी बना लिया। लूटी गई संपत्ति और राजकुमार के साथ वह राजकुमार के घोड़े शुभ्रक को भी लाहौर ले गया। लाहौर में करण सिंह ने भागने की कोशिश की और इस प्रक्रिया में पकड़ा गया। कुतुबुद्दीन ने उसका सिर काटने का आदेश दिया और अपमान को बढ़ाने के लिए मृत राजकुमार के सिर को गेंद की तरह इस्तेमाल करते हुए पोलो मैच खेलने का आदेश दिया। सिर काटने वाले दिन कुतुबुद्दीन शुभ्रक पर सवार होकर कार्यक्रम स्थल पर पहुंचा। अपने स्वामी करण सिंह को देखते ही घोड़ा बेकाबू होकर उछलने लगा, जिससे कुतुबुद्दीन घोड़े से गिर पड़ा और शुभ्रक ने गिरे हुए कुतुबुद्दीन को जोरदार लात मारी। छाती और सिर पर घातक खुरों से किए गए शक्तिशाली प्रहार घातक साबित हुए। कुतुबुद्दीन ऐबक की मौके पर ही मौत हो गई। सभी लोग स्तब्ध रह गए। शुभ्रक करण सिंह की ओर भागा और उसके बाद मची अफरा तफरी का फायदा उठाते हुए राजकुमार कूद पड़ा और अपने वीर घोड़े पर सवार हो गया, जिसने तुरंत ही दौड़ना शुरू कर दिया और अपने जीवन की सबसे कठिन दौड़ शुरू कर दी। यह लगभग 3 दिनों तक लगातार चलने वाली दौड़ थी, जो अंत में मेवाड़ राज्य के द्वार पर जाकर रुकी। जब राजकुमार काठी से उतरा तो शुभ्रक मूर्ति की तरह स्थिर खड़ा था। करण सिंह ने प्यार से घोड़े के सिर पर हाथ फेरा, लेकिन जब शुभ्रक जमीन पर गिरा तो वह चौंक गया। शक्तिशाली घोड़ा अपने मालिक को बचाने में सफल रहा और मरने से पहले उसे सुरक्षित उसके राज्य तक पहुंचाया। हमने चेतक के बारे में पढ़ा है, लेकिन शुभ्रक की कहानी वह वफादारी से परे है। इस तरह के तथ्य हमारी आधुनिक प्रणाली में कभी भी पाठ्यक्रम का हिस्सा नहीं बनते। हम में से ज़्यादातर लोगों ने यह नाम भी नहीं सुना है। क्या हमने सुना है? यह इतिहास में दफन हो चुका है। अपनी महिमा को साझा करने का समय आ गया है। हमारे सर कटे हैं तब भी हम लड़े हैं। आज तुम्हारे सर उठे हैं क्योंकि इस धरती पर हमारे लाल मरे हैं। जय हिंद।